নিউজ খবরের বন্ধন শুরু করছি আজকের খবর

나디들. 도나지. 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 도 তুমি কবিতা খালি করতে নেবা আচ্ছা আচ্ছা दिवी, दिवी हो, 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 हो चुकी है हमारे बीच माननीय मंत्री महोदय जनाफिरा दकीम साहब काउंसलर जनाब मोहम्मद अजमर खान साहब फिर दर्शनी हकीम साहबा काउंसलर साहब के अहलिया मोहतरमा और तमाम कार्यकर्तागण मौजूद हैं अब हमारे मंत्री महोदय अपने जन्मदिन को सेलिब्रेट करते हुए हम सबों के बीच प्यार का पैगाम देते हुए केक काट रहे हैं जोरदार तालियां बारे बारे। गरीब बच्चे के पढ़ने के लिए वो कन्याश्री किया तो ये गरीब के लिए ममता दी ने फिर रूपोश्री किया गरीब पिता जो अपने बच्ची को नहीं दे सकता है शादी तो रूपोश्री से पैसा लेके उस पैसा से जैसे सर्वे पच्चीस हजार रुपया में उनका शादी करता है फिर ममता दी ने साथी दिया जहां पर गवर्नमेंट हॉस्पिटल में एडमिशन नहीं मिलता है तो प्राइवेट में भी जाके आप एड्... काम करा सकते हैं जैसा हम लोग का कोर्ट में ज्यादातर इस्लामिया हॉस्पिटल में हो रहा साथी कार्ड इसमें भी होता है तो कई ऐसा है जो ममता जी ने किया है मगर सब कुछ लखीर भंडार गरीब मां बहन उनके इज्जत के लिए आज तो सारा हिंदुस्तान उसे देख के कर रहा है झारखंड भी कर रहा है बिहार भी कर रहा है सब कुछ कर रहा है मगर इसका शुरू किया था ममता बनर्जी तो ये काम ममता बनर्जी ने किया और मोदी जी के गरीब के हित में क्या किया मैं सोच रहा तो देखा गरीब के हित में सबसे बड़ा काम हमारे चाक के सामने जो हुआ है वह है मोदी जी ने किया जो पूरा पोर्ट को बेच दिया ज्यादातर अभी बर्थ अदानी जी ले लिया ये सब इलाका में भी जहां पर पोर्ट का क्वार्टर है टूटा क्वार्टर है जमीन है वहां पर भी सुनने में आ रहा है जो अदानी जी को देखा दे। हिंदुस्तान के सब एयरपोर्ट दे दिया हिंदुस्तान के हर एक पोर्ट दे दिया हिंदुस्तान के जो रेल लाइन था उस रेल वो भी बेच दिया गया तो गरीब के हित हित में क्या गरीब के हित में से एक ही आवाज उठाया हुआ है जय श्री राम तो जय श्री राम क्या गरीब के हित का आवाज है ये हजारों साल से आ रहा है और हजारों साल बाद में भी रहेगा मोदी जी ने इसका कोई सृष्टि नहीं किया मगर जैसा मेरा बेटी कह रही कि ना मार्केटिंग मोदी जी मार्केटिंग किया है और जो हमारे हिंदू भाई है जो धार्मिक भावना रखते हैं उसके धार्मिक भावना से खेले हैं गरीब के वोट से मगर सच्ची बात से कोई गरीब के लिए कोई काम नहीं किए और हमारे पार्टी जब से आया है ममता जी के सरकार तब से हम इसमें विश्वास रखते हैं जो हमारे माल लोरी सुनाया करती थी हिंदू बनेगा ना तो मुसलमान बनेगा इंसान के औलाद है तो इंसान बनेगा तो हम लोग यही देते हैं जो इंसान बनने के घृणा की राजनीति हम तृणमूल कांग्रेस नहीं करते हम तृणमूल कांग्रेस कभी घृणा की राजनीति नहीं करते हम प्यार की राजनीति करते हैं क्योंकि ये बंगाल की धरती है जहां पर चैतन्य का पैदा हुआ जहां पर हमारे ठाकुर श्री श्री राम कृष्ण का पैदा हुआ जहां पर विवेकानंद जी का पैदा हुआ ठाकुर श्री श्री राम कृष्ण देव जो सारा जिंदगी काली काली माता के आराधना की दक्षिणेश्वर में काली का पुरोहित थे काली पूजा काली का अराधना की निकल के जाके मस्जिद में गए और जाके कैसे नमाज पढ़ा जाता है वो सीखा से निकल के गिरजा में गए पादरी के पास जाके इसका शिक्षा लिया जहाँ पर वो कैसे चर्च में प्रेयर किया जाता है उसका शिक्षा लिया और निकल के आके कहा जो तो मौत तो, तो पौत इसका मतलब आप जो भी मत दीजिए रास्ता उतना ही है रास्ता तो सिर्फ विधाता के पास जाता है आप चाहे डायना से जाइए चाहे माया से जाइए चाहे इधर से जाइए ये रामकृष्ण देव की वाणी है जो बंगाल में तो हमें जहां पर चैतन्य ने सिखाया श्री श्री चैतन्य इसको लेकर अभी हो रहा ना इसको जिसको मानने वाले हैं चैतन्य उन्होंने कहा मेरे चीज को सिर काना ताई बोले कि प्रेम देना গরম পানীয় জন্য বিশ্বমানের ফ্লাস্ক মাইক্রো ওভেন মিক্সার গ্রাইন্ডার ইন্ডাকশন সহ আধুনিক রান্নাঘরের সামগ্রী উৎপাদন সারা বিশ্বে আলোড়ন সৃষ্টি করেছে বড় সিল পাশাপাশি বিশ্বমানের সোলার গ্লাস যা সোলার সিস্টেমের অন্যতম সামগ্রী তৈরি করে সারা বিশ্বে নজির গড়েছে দেশের মাদকাসক্ত বিশ্ববাজারে জীবনের মূল স্রোতে ফিরিয়ে আনছে চুচুড়া নবজীবন ফাউন্ডেশন আজ থেকে সাত বছর আগে পথ চলা শুরু হয়েছিল এই সংস্থার হুগলি জেলা থেকে শুরু হয়েছিল নবজীবন ফাউন্ডেশনের কাজ আজ গোটা উত্তর পূর্ব ভারতে ছড়িয়ে পড়েছে তার ব্যাপ্তি জেলা ও রাজ্যের হাজার হাজার মাদকাসক্ত যুবকদের মানসিক ও শারীরিক চিকিৎসার মধ্যে দিয়ে সুস্থ জীবনের পথে ফিরিয়ে আনছে নবজীবন ফাউন্ডেশন কি করে এই সংস্থাকে তিল তিল করে গড়ে তুলছেন বন্ধন নিউজ এর ক্যামেরার সামনে সে কথা বললেন সংস্থার কর্ণধার চন্দন দাস দেখি ওটার মধ্যে কি কি আছে বা পাড়ার বড় দাদারা করছে আমি একটুখানি করি ফিলিংসটা কি সেটা দেখতে যায় এবং একটা সার্টেন টাইমের পর কি হয় সেটা ফ্রিকুয়েন্সিটা তখন অনেক বেশি থাকে গ্যাপ থাকে যখন শুরু করে পরবর্তীকালে যখন নির্ভরশীল হয়ে পড়ে সেই একটা সাবস্টেন্সের উপর তখন সেটা থেকে বেরোনোর জন্য সে নানারকম চেষ্টা করে কিন্তু তার ওয়ে আউটটা জানা নেই যে কোন রাস্তা দিয়ে গেলে নেশা থেকেও বিরত থেকে সুস্থ স্বাভাবিক জীবনযাপন করা যায় তো আমি ভাবলাম যে শুধুমাত্র আমি সুস্থ স্বাভাবিক জীবনযাপন করলাম আমার জীবনের সার্বিক উন্নতি হলো বা আমার যেসব এম বা আমি জীবনে যে যে জিনিসগুলো করতে পারিনি সেগুলো আমি ফুলফিল করলাম শুধু তাহলে তো শুধু আমার কথাই ভাবা হবে তাহলে আমি এরকম কিছু কাজ করি যাতে আমার মতো আরও পাঁচজন আমার দ্বারা উপকৃত হয় এবং একটা সার্টেন টাইমের পর যখন মানুষ চায় যে ফিরতে অথচ তার কাছে রাস্তা থাকে না একটা একটা করেছে এই গরম পানীয়র জন্য বিশ্বমানের ফ্লাস্ক মাইক্রোওভেন মিক্সার গ্রাইন্ডার ইন্ডাকশান সহ আধুনিক রান্নাঘরের সামগ্রী উৎপাদন সারা বিশ্বে আলোড়ন সৃষ্টি করেছে বড়সিল পাশাপাশি বিশ্বমানের সোলার গ্লাস যা সোলার সিস্টেমের অন্যতম সামগ্রী তৈরি করে সারা বিশ্বে নজির গড়েছে বড়োসিল দেশের বাজারে পাশাপাশি বিশ্ববাজারেও সব প্রতিযোগী কোম্পানিকে পিছনে ফেলে এগিয়ে চলেছে ভারতের বরোশিল রাজস্থানের বরোশিল কারখানায় বারোশো হয়েছে প্রতিদিন রাজস্থানের প্রত্যন্ত গ্রাম থেকে ওই মহিলাদের গাড়ি করে কারখানায় নিয়ে আসে কারখানা কর্তৃপক্ষ তারা বরোসিলের বিশ্বমানের প্লেটের ডিজাইনে কাজ করে দিনের শেষে তাদের গাড়ি করে বাড়ি ফিরিয়ে দেয় কারখানা কর্তৃপক্ষ কর্মসং স্থানের এই বিনোজিত দৃষ্টান্তের জন্য বড়সিল কোম্পানিকে in জানায় ভারতবাসী philosophy is simple understand the evolving needs of our customers and deliver solutions to meet them.